टुडे इज संडे एंड आज हम लोग ने सोचा है कि हम लोग बहुत ज़्यादा टाइम नहीं मिलता लोगों को, लेकिन हमारा लैपटॉप जो है वो खराब हो चुका है, तो हम लोग जा रहे हैं लैपटॉप सुधारने, जो कि है मेरे ताई के पास। 3, 4, 1, 2, 3 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행